Hallelujah. With great diligence will I seek thee, Lord. Early in the morning. Hallelujah. For I shall find thy presence at the break of the day. Hallelujah. You will show me your splendor when the day dawns, O Lord God. Hallelujah. You will never despise the prayer that rises up from a broken heart in a contrite spirit, Lord. Lord, I come before you with a broken heart. And I come before you with contrite spirit. Loving Redeemer, O my precious King, loving Redeemer, O my precious King, I worship thee. I worship thee, worship thee, worship thee. My precious King, I worship thee. I glorify thee. My Savior, I glorify thee. My Lord, I magnify thy name. And I bless thee. I bless thee, bless thee, bless thee. I bless thee, bless thee, bless thee. O Lord, I bless thee. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lord, I bless thy name. Lord, I bless thy name. Bless thy name, Lord. I magnify thee, magnify thee. Thy name, Lord. Exalt thee, exalt thee, exalt thee. Let the meditation of my heart and the praise from my lips be acceptable in your eyes, O Lord. Hallelujah. Worthy Lamb, worthy Lamb, worthy Lamb. You were slain for me from the beginning, even before the universe was created, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, for your name is great and greatly to be praised. Your name is great. And Lord, your name is greatly to be praised. Magnify you, Lord. Magnify you. Magnify you. Magnify you, magnify you, magnify you. Hallelujah. Worthy of honor and worthy of glory and worthy of praise is he. Worthy of honor and worthy of glory and worthy of praise is he. He has redeemed me by the blood of the Lamb. Set my spirit free. Worthy of honor and worthy of glory and worthy of praise is he. आदर के योग्य है, महिमा के योग्य है, स्तुति के योग्य है वो. आदर के योग्य है, महिमा के योग्य है, स्तुति के योग्य है वो.
मेमने के लहू से छुड़ाया मुझे, मेरी आत्मा को आजादी दी, आदर के योग्य है, महिमा के योग्य है, स्तुति के योग्य है वो। हालेलुया माय किंग, हालेलुया माय लॉर्ड, हालेलुया वर्दी लैम, हालेलुया वर्दी लैम। ब्लेस योर नेम लॉर्ड, bless you and exalt you, King of kings and the Lord of lords. Hallelujah, the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Exalt you, exalt you, exalt you, exalt you, exalt you, exalt you. Hallelujah. Exalt you, exalt you. Glorify you, Lord. Glorify, glorify you, glorify you. Worship you, worship you, worship you, worship you. You are worthy. You are worthy, worthy, worthy Lamb. Worthy Lamb, worthy Lamb. You are worthy, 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 worthy. You are worthy, you are worthy, worthy Lamb. Worthy, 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 worthy Lamb. You are worthy, worthy, worthy. You are worthy, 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 worthy Lamb. Worthy Lamb, worthy Lamb. Worthy Lamb. Hallelujah. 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 Avundavashmaya Nitya Dashama Tete Malhuta Niveseveana Echana Dvashmaya Afbarcha Haulan Lachma Sukhanan Yauman vashvokhalan hawin Ekhana dafkhanan shwakhan lakhaibin Lata khalan nesiona Alapasan min visa Metallilahi malkhutak Hailat shwakta la alahum Almin, amin, almin, amin. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be your name, blessed be your name, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord.
Blessed be the name of the Lord, the name of the Lord, the Bara Bara Hatini. Himi Halahira Zagadana Zala Zagadala Zalaheta. Shehidini Dirita Lahila Zana. Blessed be your name, blessed be your name, blessed be your name. Hallelujah. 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 Excuse me. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. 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 Thank you, Lord, King, King, King of Glory. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. स्वर्गीय पिता, हम आपका धन्यवाद देते हैं आज की सुबह. लॉर्ड, वी ब्लेस योर नेम. लॉर्ड, वी मैग्निफाई यू दिस मॉर्निंग. वी एग्जॉल यू लॉर्ड. वी एग्जॉल यू लॉर्ड. वी एग्जॉल यू एग्जॉल यू एग्जॉल यू. वी एग्जॉल यू एग्जॉल यू एग्जॉल यू एग्जॉल यू लॉर्ड. वी एग्जॉल यू एग्जॉल यू एग्जॉल यू. हालेलुया. Hallelujah, exalt you, Lord, worship you, worship you. Worship your name, Lord. Lord, we worship your name, worship your name, worship your name. Worship, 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 worship your name. Hallelujah, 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 hallelujah. Worship your name, Lord. Worship your name, worship your name, worship your name. Lord, we worship your name, worship your name, worship your name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 आज की सुबह में आपको परमेश्वर के कलाम में से एक अद्भुत वचन देना चाहता हूँ.
really, really awesome word. हालेलुया. तो अगर आप अपनी बाइबल खोल सकते हैं तो बाइबल खोलिए. मैं एक आपसे तगीद करता हूँ, बाइबल संग रखें, बाइबल को पढ़ें, जब भी समय मिले खोल के दो चैप्टर, तीन चैप्टर, पांच चैप्टर पढ़ें बाइबल में से. कीप रीडिंग. समझने की कोशिश भी मत करें बहुत ज़्यादा, जस्ट रीड इट. समझ रहे हैं आप? जस्ट जैसे आप, बहुत डिलिशियस खाना होता है तो आप बस उस खाने को खाते जाते हो. तो ऐसे वचन को पढ़ें, फिर वचन पे मनन करें, उसको चू करें. लेकिन वचन को जस्ट रीड फर्स्ट. The first thing is to just read the word and speak while you are reading so that your ear can hear. तो पढ़िए एक वचन, खोलिए अपनी बाइबल, बुक ऑफ जपनाया. अगर आप बाइबल खोलेंगे ना तो आपको फटाक से पता लगेगा जपनाया कहाँ है. अगर आप मलाकी की किताब से पीछे की ओर जाएंगे तो आपको जपनाया मिल जाएगा बहुत जल्दी, जकरिया के बाद. तो जपनाया, जिसे हम सपन्या कहते हैं, पढ़िए उसमें से चैप्टर नंबर 3 और वर्स नंबर 17. जपनाया 3:17, सुनिए क्या लिखा है. The Lord thy God in the midst of thee is mighty. The Lord thy God in the midst of thee is mighty. He will save. He will rejoice over thee with joy. He will rest in his love. He will joy over thee with singing. Oh wow, what a beautiful promise. The Lord thy God in the midst of thee is mighty. परमेश्वर तेरे बीच में है. द लॉर्ड दाई गॉड इज अमंग यू, ही इज नॉट फार अवे फ्रॉम यू, ही इज राइट इन द मिड्स ऑफ दी, वो तेरे बीच में है यहोवा. यहां लिखा है यहोवा एलोहिम. अगर आपकी बाइबल में लॉर्ड कैपिटल लेटर में लिखा है दैट मीन्स यहोवा, यहोवा. और गॉड का मतलब होता है एलोहिम. Yahuwah Elohim is mighty in the midst of thee. He is right in the middle of thee. Yahuwah, Yahuwah Elohim tumhare beech mein hai. Aur wo mighty hai. Hallelujah. He is mighty, powerful. He will save. Wo bachayega. Hallelujah. Yahuwah bachayega. He will save. He will rejoice over thee with joy. वो आनंद करेगा खुशी के साथ तेरे ऊपर. He will rejoice. यहोवा तेरे बीच में है. यहोवा महाप्रतापी है तेरे बीच में, शक्तिशाली है. यहोवा तुझे बचाएगा. यहोवा तेरे ऊपर आनंदित होगा, खुशी से, आनंद से भर जाएगा. और आगे क्या लिखा है, ही विल रेस्ट इन इन हिज लव. वो अपने प्यार में तेरे अंदर आराम करेगा, तेरे जीवन में. अर्थात वो तेरे जीवन की गहराई में वास करेगा. और क्या लिखा है, ही विल जॉय ओवर दी विद सिंगिंग. वो तेरे ऊपर गाएगा, तेरे ऊपर उसकी हजूरी आएगी और यहोवा गाएगा. भाई और बहनों, हमारा परमेश्वर गाता है. वी हैव अ सिंगिंग गॉड. नॉट ओनली दैट वी सिंग फॉर गॉड, ऑफ कोर्स वी डू सिंग, बट अवर गॉड सिंग्स ओवर अस. हमारा परमेश्वर हमारे ऊपर गाता है विद ग्रेट जॉय. हालेलुया.
Hallelujah. He will sing. वो तेरे ऊपर गाएगा. हालेलुया हालेलुया. मैं आपको बताना चाहता हूँ, हम कई बार प्रभु से कहते हैं, लॉर्ड मेक मी अ सिम्फनी, मेरा दिल एक सिम्फनी बना ताकि मैं तेरे लिए गाऊँ. ऐसी सिम्फनी ऐसी चीज़ है कि आपके अंदर से राग उमड़ रहा है, आप एग्जर्ट नहीं कर रहे, आप जोर नहीं लगा रहे, ये अपने आप हो रहा है. आपको मालूम सिंफनी कैसे क्रिएट होती है? व्हेन अर्थ रिस्पॉन्ड्स टू द साउंड ऑफ हेवन इट बिकम्स सिंफनी. देयर इज ए साउंड कमिंग फ्रॉम द थ्रोन ऑफ द फादर. इन हेवन देयर इज वर्शिप गोइंग ऑन 24/7. देयर इज ट्रमेंडस ऑसम ग्लोरियस वर्शिप that is happening before the throne of the lamb. मैंने आपको बताया heaven में गीत गाए जा रहे हैं इस समय भी, हर समय. एक गीत है मोसेस का और heaven में दूसरा गीत है बर्रे का. song of Moses and song of the lamb. वो heaven में गाए जा रहे हैं. heaven में अमेजिंग म्यूजिक है जो हर समय चल रहा है, ग्लोरियस म्यूजिक. इट इज द साउंड इज कमिंग फ्रॉम हेवन. व्हेन द लॉर्ड विल ओपन योर आईज, व्हेन द लॉर्ड विल ओपन योर स्पिरिट, देन यू विल बी एबल टू कैप्चर द म्यूजिक दैट इज कमिंग फ्रॉम हेवन. जब आप हेवन के म्यूजिक को सुनोगे, when you are able to tap into the heavenly music, there is sound coming from heaven, there is divine resonance that is coming from heaven. The sound of heaven is causing the universe to reverberate. When you connect with heaven, then your spirit will begin to resonate with the heavenly music. When you resonate with the heavenly music, when your heart begins to resonate with the heavenly music, तो आपको मालूम क्या होगा? जब आप resonate करेंगे heavenly music के साथ, then you will create a melody, then you will create symphony. Hallelujah. symphony समझते हैं आप? आपका heart एक symphony बन जाएगा. आप जो वर्शिप करेंगे, आप हेवनली होस्ट के साथ, एक सराफीमों की वर्शिप है यहोवा परमेश्वर के इनर चेंबर्स में. देयर इज द वर्शिप ऑफ द एंजेलिक होस्ट. हालेलुया. आप उस वर्शिप में टैप कर सकते हैं सराफीमों की. मेमने के थ्रोन के आगे वर्शिप है. ग्रेट मल्टीट्यूड इज वर्शिपिंग. यू कैन टैप इन देयर. द 24 एल्डर्स वर्शिप हिम. यू कैन टैप इन देयर. हालेलुया. यू विल बिकम ए सिम्फनी ऑफ हेवन. व्हेन द साउंड ऑफ हेवन विल कम इन योर सोल, इन योर स्पिरिट, and you begin to respond to the sound of heaven. स्वर्ग की म्यूजिक को रिस्पॉन्ड करना है आपने. हालेलुया. हमें स्वर्ग के पैटर्न के ऊपर वर्शिप करनी है. परमेश्वर ये चाहता है कि स्वर्ग के पैटर्न पे, जो स्वर्ग का नक्शा है, जो स्वर्ग का मॉडल है, उसके ऊपर हमने अपनी लाइफ को बनाना है. परमेश्वर ने मोसेस को 40 दिन 40 रात अपने हजूर में इसलिए रखा
परमेश्वर ने मोसेस के अंदर सब कुछ डाउनलोड कर दिया, हेवन को डाउनलोड कर दिया, और वो तंबू जो बनाया वो हेवन का मिनिएचर है, स्वर्ग का मॉडल परमेश्वर ने ज़मीन पे उतारा। और परमेश्वर चाहता है कि स्वर्ग का एग्जैक्ट मॉडल ज़मीन के ऊपर बनाया जाए। तो भाई और बहनों, सच्ची सेवकाई कौन सी है? सच्ची सेवा वही है जिसमें परमेश्वर के दास, जिनके पास, जिनको परमेश्वर अपने हजूर में बुलाता है स्वर्ग में, वही सच्ची सेवकाई कर सकते हैं जो परमेश्वर के हजूर में असेंड होते हैं। यू नो पीपल हु हैव बीन गिवन एक्सेस बाय गॉड टू एंटर इनटू द हेवनली कोर्ट रूम्स, टू वॉक इनटू द हेवनली रेलम, इनटू द हेवनली डिमेंशन, एंड गॉड शोज देम द थिंग्स दैट आर इन हेवन एंड हाउ थिंग्स आर डन इन हेवन, एंड देन गॉड गिव्स देम इनसाइट एंड विजडम, देन गॉड विल डाउनलोड दोज थिंग्स इनसाइट देम एंड दे डू एवरीथिंग ऑन द अर्थ अकॉर्डिंग टू हेवनली पैटर्न। वो अपनी मर्जी से कुछ नहीं करते, वो अपनी बुद्धि से कुछ नहीं करते, वो जो देखते हैं स्वर्गीय पैटर्न उसको ज़मीन पे उतारते हैं। वही सेवकाइयाँ, वही सेवक, हालेलुया, परमेश्वर के सच्चे पैटर्न को ज़मीन पे ला सकते हैं। आप क्या सोचते हैं, ये दुनिया का जो सेंटर है वो क्या है? इस दुनिया का जो सेंटर है वो पुलपिट नहीं है चर्च का, इस दुनिया का सेंटर है थ्रोन ऑफ गॉड। आपको जिस चीज की तलाश करनी है, दैट इज द थ्रोन ऑफ द फादर, द थ्रोन ऑफ द लैम। दे आर द लाइफ लाइन ऑफ द यूनिवर्स। द लाइफ इज फ्लोइंग फ्रॉम द थ्रोन ऑफ द फादर। द सेंटर ऑफ दिस यूनिवर्स इज नॉट द पुलपिट ऑफ द चर्च। लिसन टू मी केयरफुली। The center of the universe and the lifeline of the universe is the throne of God. आपको परमेश्वर के सिंहासन के सामने पहुंचना है। चर्च में पहुंचना तो ईजी होगा आपके लिए। अरे भैया, कई बार आप चर्च में पहुंचे हो लेकिन थ्रोन ऑफ गॉड से मिलियंस माइल दूर हो। यू हैव टू असेंड टू द थ्रोन ऑफ द फादर। प्रभु यीशु मसीह क्या कहते हैं, एक वचन पढ़िए, मत्ती रचित सुसमाचार में, मत्ती की इंजील चैप्टर नंबर 18, मैथ्यू 18 एंड वर्स नंबर 19, मत्ती 18:19, सुने क्या लिखा है। हालेलुया। मत्ती रचित सुसमाचार चैप्टर नंबर 18 वर्स नंबर 19, सुने, मत्ती 18:19। अगेन आई से अनटू यू दैट इफ टू ऑफ यू शैल एग्री ऑन अर्थ एज टचिंग एनीथिंग दैट दे शैल आस्क, इट शैल बी डन फॉर देम ऑफ माय फादर व्हिच इज इन हेवन। यीशु मसीह क्या कह रहे हैं, यीशु मसीह कह रहे हैं, इफ टू ऑफ यू एग्री ऑन अर्थ, टू ऑफ यू एग्री, दो लोग जमीन पे एग्री हो, दो लोग जो एक मत हैं, एक मन हैं, एक स्पिरिट हैं, एक विजन है जिनके अंदर, वो दो लोग जमीन पे एक मन हो, एक मन, हालेलुया, और वो क्या कहता है प्रभु यीशु मसीह, दे आस्क एनीथिंग, इट शैल बी डन ऑफ माय फादर इन हेवन। हालेलुया, इट शैल बी डन ऑफ माय फादर इन हेवन। यीशु मसीह कहते हैं मेरे पिता की ओर से ये हो जाएगा। और 20वीं वचन में क्या कहते हैं, फोर वेयर टू और थ्री आर गैदर्ड, पहले दो कह रहे हैं यीशु मसीह 19 में,
और 20 में दो या तीन कह रहे हैं। मैं अपनी आत्मा में समझता हूँ यीशु मसीह बात कर रहे हैं पुरुष और उसकी पत्नी की। 19 वचन में मैन एंड द वुमन, हस्बैंड एंड वाइफ, दे कम टुगेदर। वर्स नंबर 20 में यीशु मसीह बात कर रहे हैं, 2 और 3 यीशु मसीह बात कर रहे हैं पुरुष और उसकी पत्नी और उसके बच्चे। ही इज़ टॉकिंग अबाउट मैरिड कपल, देन ही इज़ टॉकिंग अबाउट द फैमिली। इफ़ दे आर गैदर्ड इन माई नेम, मेरे नाम में इकट्ठा हैं, गैदर्ड, वो मेरे नाम में इकट्ठा हैं। आपको मालूम गैदर्ड के लिए ग्रीक वर्ड क्या है? सुनेगागो, जहाँ से सिनेगॉग वर्ड निकला है, सुनेगागो। इफ 2 और 3 आर सुनेगागो, दे आर गैदर्ड, दे बिकम वन इन माई प्रेजेंस। सुनेगागो हैं, हालेलुया, मेरे नाम में सुनेगागो। इफ 2 और 3 आर गैदर्ड, अगर वो इकट्ठा हैं, सुनेगागो हैं, हालेलुया। और 19 वचन में यीशु मसीह क्या कहते हैं? 19 वचन में यीशु मसीह कहते हैं, अगेन आई से अनटू यू दैट इफ 2 ऑफ यू शैल एग्री, दो एग्री करें। आपको मालूम है एग्री के लिए वर्ड जो है सिम्फोनियो वर्ड है ग्रीक में, सिम्फोनियो, जहाँ से हमारा वर्ड निकलता है सिम्फनी। सिम्फनी समझते हैं आप? सिम्फनी भाई और बहनों, आपके पास एक ऑर्गन है, एक कीबोर्ड है, पियानो है, एक वायलिन है, एक ऑक्टोपैड है, तबला है, ड्रम सेट है, गिटार है, सितार है, आपके पास फ्लूट है, आपके पास ट्रम्पेट है, सैक्सोफोन है, आपके पास बहुत सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं और आप म्यूज़िक को समझते हो, संगीत को समझते हो, और आप सारे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट बजाए जाते हैं तो रिदम देखी जाती है म्यूज़िक की, सुर ताल लय सब कुछ मिलती है आपस में, और आप एक ब्यूटीफुल म्यूज़िक जब क्रिएट करते हो तब सिम्फनी बनती है। सिम्फनी एक साथ से नहीं बनती, सिम्फनी क्रिएट करने के लिए बहुत सारे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट एक प्रॉपर नोटेशन पे बजाए जाते हैं, एक प्रॉपर राग पे, एक प्रॉपर सिस्टम में बहुत सारे साथ जब बजते हैं तो वो सिम्फनी क्रिएट करते हैं। यहाँ पे जो वर्ड है यीशु मसीह कहते हैं 2 ऑफ यू शैल एग्री, एग्री के लिए जो ग्रीक वर्ड है वो है सिम्फोनियो, सिम्फनी बनाना। दो हार्ट, दो मन, दो दिल मिलते हैं परमेश्वर के हजूर में, और वो दो जो लोग हैं उनका डीएनए रेजोनेट करता है एक म्यूज़िक में, उनका आरएनए आपस में एक म्यूज़िक पे रेजोनेट करता है, उनकी सोल और उनकी स्पिरिट एक बात पे एग्री करती है और वो सिम्फनी क्रिएट करते हैं। सिम्फनी हेवन से जो आवाज़ आ रही है, हेवन से, यहाँ पे जो वर्ड है ना एग्री, टू ऑफ यू शैल एग्री, एग्री के लिए वर्ड है सिम्फोनियो, सिम्फनी क्रिएट करना। भाई और बहनों, लोग दुआ करते हैं लेकिन सिम्फनी क्रिएट नहीं होती। तो एक तो जो लोग मिलते हैं उनके हार्ट मिलते हैं, उनका माइंड मिलता है, वो एग्री करते हैं, उनकी सोल एग्री करती है, और भाई और बहनों उनका डीएनए मिलके यहोवा की इबादत करने लगता है। और इतना ही नहीं, जब वो एग्रीमेंट में आते हैं तो वो हेवनली जो साउंड है, हेवनली जो म्यूज़िक है उसके संग एग्रीमेंट में आ जाते हैं। हेवन से जो आवाज़ आ रही है, रेवलेशन में लिखा है एक साउंड आ रही है हेवन से, वर्शिप की, आराधना की। आपको हेवन तक पहुंचना है, असेंड करना है आत्मा में और हेवनली पैटर्न देखना है। मैं अपने जीवन में स्वर्ग की नकल करना चाहता हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी में किसी पास्टर की नकल नहीं करना चाहता, मैं मेजर माइनर प्रॉफिट नहीं बनना चाहता, पापा डैडी नहीं बनना चाहता, चीफ अपोसल ओवर आर्चिंग बिशप नहीं बनना चाहता, मैं वो बनना चाहता हूँ जो हेवन मुझे बनाना चाहता है, और मैं ज़मीन पर वही काम करना चाहता हूँ जो हेवन में हो रहे हैं। प्रभु यीशु मसीह की सेवकाई का फाउंडेशन देखें कितनी अद्भुत है। लोग यीशु मसीह से कहते हैं ओहो कितनी अद्भुत शिक्षा है, जैसे आप सिखाते हो, टीचिंग देते हो, कौन दे सकता है ऐसी टीचिंग, दिस इज ऑसम। यीशु मसीह के पास, हालांकि यीशु मसीह तो देहधारी परमेश्वर हैं,
यीशु मसीह तो परमेश्वर के इटर्नल सन है, लेकिन यीशु मसीह के पास जब आते हैं, यीशु मसीह कहते हैं नोबडी कैन टीच लाइक यू, व्हाट अ ग्रेट टीचर यू आर। तो यीशु मसीह क्या कहते हैं? यीशु मसीह कहते हैं मेरी शिक्षा नहीं है ये मेरे पिता की शिक्षा है, मैं थोड़ा टीच कर रहा हूँ, इट इज़ द फादर स्पीकिंग थ्रू मी। वो लोग आते हैं यीशु मसीह के आगे, ग्लोरी रखते हैं, ग्लोरी जलाल रखते हैं। यीशु मसीह सारे का सारा जलाल पिता को दे देते हैं, उसी समय ट्रांसफ़र कर देते हैं। हालांकि यीशु मसीह जलाल का बादशाह है, यीशु मसीह डिज़र्व करता है जलाल, लेकिन फिर भी यीशु मसीह सन ऑफ मैन बन के आया है। वो आपका और मेरा रोल मॉडल है, हमारा एक ही रोल मॉडल है, दैट इज़ जीसस क्राइस्ट ऑफ नाज़रेथ। आपको मालूम क्यों यीशु मसीह हमारा रोल मॉडल है और हमेशा हमारा रोल मॉडल रहेगा? क्योंकि वो लिविंग है। अगर यीशु मसीह मर गया होता, कहानी ख़त्म हो गई होती, तो हम उनके आगे चेलों को रोल मॉडल मानते जो जिंदा होते। लोग कहते हैं ना हमारे इंडिया में, जी गुरु जिंदा गुरु चाहिए है, कहते हैं ऐसे बहुत सारे जो नामदान वगैरह देते हैं, मौके का गुरु चाहिए है, जिंदा गुरु। तो भाई और बहनों, हमारा गुरु तो हमेशा जीवित है, हम तो किसी और की ओर आंख लगा ही नहीं सकते। कोई कितना बड़ा प्रेरित क्यों ना हो, कितना बड़ा नबी क्यों ना हो, हमारा रोल मॉडल एक है जिसका नाम है यीशु मसीह नासरी। उसको लोग कहते हैं ये काम, इतने अद्भुत काम कोई नहीं कर सकता। यीशु मसीह तुरंत कहते हैं मैं नहीं कर रहा, मेरा पिता मेरे अंदर ये काम कर रहा है। मैं तो जैसे अपने पिता को काम करते देखता हूँ वैसे मैं करता हूँ। यीशु मसीह उसी समय जो जलाल यीशु मसीह को लोग देते थे, यीशु मसीह पिता को ट्रांसफ़र कर देते थे। ये है सच्चा जीवन। आपको मालूम, मैंने आपको बताया यीशु मसीह सर्वेंट बन के आया है। हालेलुया। यीशु मसीह नौकर बन के आया है। आपको मालूम यीशु मसीह अपने नाम के संग कौन सा टाइटल ज़्यादा लगवाता है? यीशु मसीह अपने नाम के संग टाइटल लगवाता है सन ऑफ मैन, मनुष्य का पुत्र। चारों सुसमाचारों में यीशु मसीह अपने आप को चार या पांच बार ज़्यादा सन ऑफ गॉड से सन ऑफ मैन कहता है। मैं मनुष्य का पुत्र हूँ। स्वर्ग का परमेश्वर मानव बनने की कामना कर रहा है और ज़मीन पे साधारण इंसान बहुत बड़ा पापा डैडी बनने की कोशिश कर रहा है, बहुत बड़ी रूहानी स्पिरिचुअल अथॉरिटी बनने की कोशिश कर रहा है। यीशु मसीह तो परमेश्वर है, वो अपने आप को कह रहा है मैं सन ऑफ मैन हूँ, सन ऑफ मैन, मनुष्य का पुत्र हूँ, मनुष्य का पुत्र हूँ। हालेलुया। तो भाई और बहनों, सिम्फोनियो वर्ड है, इफ़ टू ऑफ यू शैल एग्री, 18:19 मत्ती 18:19 में, इफ़ टू ऑफ यू शैल एग्री, जिसका मतलब क्या? अगर तुम एक मन हो जाओ, उसका मतलब है तुम्हारे दिल में सिम्फनी क्रिएट हो। आपको कई बार पता लगता है जब आप दो जन प्रार्थना करते हो, आपको लग जाता है अंदर की प्रार्थना सुन ली गई। क्यों? क्योंकि आपके दिल के अंदर सिम्फनी क्रिएट होती है और आपको अंदर उसी समय जैसे विटनेस आ जाती है। विटनेस, जैसे आप जाते हो ना किसी, जैसे मैकडोनल्ड में, KFC में जाते हो, आप खाना ऑर्डर करते हो, तो उसके बाद आप पैसे देते हो, वहाँ पे बिल आपको वो दे देते हैं और एक वाउचर देते हैं, उस पर नंबर लिखा होता है 127 129, तो वहाँ पे मॉनिटर लगा होता है, आप मॉनिटर पे देखते हो, वहाँ पे लिखा होता है 1112, तो आप चेयर पे जाके बैठ जाते हो, आपके हाथ में स्लिप है, दैट सेज 127, अभी 119 है, तो आपको मालूम है आपका मील आने वाला है। इट इज़ कमिंग, इट्स ऑन द वे, देयर इज़ जस्ट अ लिटिल वेट। Number 119 is being served and number 127 is going to come shortly. So that voucher comes in your heart before the meal is served before you on the table. Before everything is on the platter before you, you have a voucher. तो जो सिम्फोनियो होगा आपके अंदर, मत्ती 18:19 में, if two of you shall agree, ये सिम्फनी नहीं है लोगों के अंदर। चर्च के अंदर सिम्फनी कहाँ दिखाई दे रही है आपको, बताइए मुझे? सिम्फोनियो नहीं है चर्च के अंदर, डिस्कॉर्ड है, कोई इधर खींच रहा टांग, कोई उधर खींच रहा टांग। मालूम क्यों? क्योंकि हेवन में जाके
हेवनली पैटर्न कोई नहीं सीखना चाहता। लोग अपनी ज़मीन की थियोलॉजी से, ज़मीन के किताबों के ज्ञान से, ज़मीन के इंटरनेट पे जो पढ़ लेते हैं ना कलाम, कैची स्लोगन गोरों के, ये दिस इज़ गोइंग टू बी दैट, दैट डे इज़ गोइंग टू बी दैट, आई एम डिक्लेयरिंग, आई एम रिलीजिंग द ब्लेसिंग, आई एम डूइंग द, वो स्लोगन को ही रिपीट कर रहे हैं फेसबुक पे, ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे। परमेश्वर के चरणों में जाके संगति नहीं कर रहे हैं, बस वो कैची डायलॉग जो है ना उससे कुछ नहीं मिलेगा आपको। बढ़िया बढ़िया कैची डायलॉग अपनी फेसबुक पे डालते जाओ, लोगों के लाइक लेते जाओ, इम्प्रेस करते जाओ। अरे भाई, आपको परमेश्वर के चरणों में असेंड करना पड़ेगा हेवन में। जब आप हेवन में असेंड करोगे तब आपको परमेश्वर आपका आपका पर्सनल कस्टम मेड अनॉइंटिंग देगा। यू बीन कॉल्ड विद ए यूनिक पर्पस, आपको वो डिस्कवर करना है। दूसरों की कॉपी नहीं करनी है आपको, दूसरों की मिनिस्ट्री को अपने ऊपर लाद नहीं लेना। जैसे हम नए नए प्रभु में आते हैं, हम देखते हैं एक प्रीचर प्रचार कर रहा है, पहले जेंटली करता है, बीच में जाके जोर जोर से अग्रेसिव हो जाता है, फिर जेंटल हो जाता है, फिर जोर जोर से अग्रेसिव होता है, फिर जेंटल, फिर जोर जोर से चिल्लाने लगता है, पंच लाइन देता है, फिर प्रचार के बाद वो प्रार्थना करने लगता है, कैंसर को डांटता हूँ, किडनी की बीमारी को डांटता हूँ, जोड़ों के दर्द को डांटता हूँ, आँखों की बीमारी को डांटता हूँ, बाइपोलर डिस। तो हम वही स्टाइल अपना लेते हैं, धड़ा धीरे धीरे चल के, फिर चिल्लाना, फिर स्लो हो जाना, फिर थोड़ा येल करना, फिर वही कैंसर को डांटता हूँ। हमने प्रभु से कुछ नहीं मांगा, हम प्रभु के चरणों में गए नहीं, हमने प्रभु से पूछा नहीं मैंने क्या करना है, कैसे करना है, मुझे सिखाइए, मुझे बताइए, मुझे दीजिए प्रभु पूरा पूरा अपना एजेंडा दीजिए प्रभु, मुझे रोस्टर दीजिए हेवन का, अपना करिकुलम मुझे सिखाइए, मुझे बताइए मैंने कैसे करना, क्या बोलना है। यीशु मसीह पिता को देखता है, और जो पिता करता है वो यीशु मसीह करता है, यीशु मसीह पिता को सुनता है। जैसे आज ये जो दिन है मंडे का, आज के दिन पिता को सुनना है मैंने, दिस इज अर्ली मॉर्निंग इन इंडिया, नाउ आई हैव टू हियर द फादर, नॉट यस्टरडेज। कल का जो मैंने पिता को सुना, कल का जो पिता के संग मेरा रिलेशनशिप था, वो आज के लिए काफ़ी नहीं है। हर दिन वो बोलेगा, हर सुबह बोलेगा, हर दोपहर को आपसे बात करेगा, हर सांझ को आपसे बात करेगा। तो आपको पिता से लेना है, कॉपी थोड़ा करना है किसी का। पिता आपको, वो जीवित है, वो आपको बताएगा कैसे अपने सेवकाई करनी है। हालेलुया। तो भाई और बहनों, हेवन का पैटर्न जमीन पे लाना है, ये है पिता की मर्जी। जैसे तेरी मर्जी स्वर्ग में पूरी होती वैसे पृथ्वी पे हो। यहोवा परमेश्वर जमीन को, धरती को, अर्थ को, पृथ्वी को हेवन की कॉलोनी बनाना चाहता है। हेवन वॉन्ट्स टू कॉलोनाइज द अर्थ, देयर इज गॉड्स एजेंडा। द अर्थ इज नॉट गोइंग टू गो अवे एनी वेयर, दिस अर्थ विल गो थ्रू फायर एंड गॉड विल क्लेंज इट, एंड दिस अर्थ विल रिमेन फॉर एवर, इट विल बी द कॉलोनी ऑफ हेवन। तो स्वर्ग को जमीन पे उतारना है, हालेलुया, स्वर्ग में चढ़ना है, स्वर्ग के पैटर्न को जमीन पे लाना है, ये है सेवकाई, ये है मसीहत, ये है मसीहों का जीवन। यीशु मसीह वो सीढ़ी है, उससे हम चढ़ेंगे ऊपर, और ये सीढ़ी होती है डीएनए। आप कब परमेश्वर के हजूर में चढ़ोगे? जब आपका डीएनए साफ होना शुरू हो जाएगा। समझ रहे हैं आप बातें? ये गहरी हैं थोड़ी बातें, लेकिन ये सरल हो जाती हैं जब आप आत्मा में चलते हो। तो प्रभु कहता है टू ऑफ यू शैल एग्री, सिम्फोनियों, अगर दो लोग सिम्फनी क्रिएट करेंगे, कैसे सिम्फनी क्रिएट होगी? दोनों के हार्ट में एक राग होगा, एक संगीत होगा, और वो लोग हेवन की सिम्फनी से रेजोनेट करेंगे। स्वर्ग में एक सिम्फनी क्रिएट हो रही है, स्वर्ग में एक म्यूजिक है, उसके संग अलाइनमेंट में आना है। हालेलुया। साम 148, जबूर 148, हालेलुया। देखिए कितनी अद्भुत साम है, 148। क्या लिखा है यहाँ पे? सुने ध्यान से। प्रेज ही द लॉर्ड, प्रेज ही द लॉर्ड,
from the heavens. Hallelujah. Praise ye the Lord. Praise ye the Lord from the heaven. Just see how profound the psalm is. When you study the word, look deeper, delve deeper into the word. Look what the psalmist is saying. He is saying, praise ye the Lord, praise ye the Lord from heavens. From where have you praised the Lord? From the earth? Not from heavens. Praise him in the heights. So the psalmist is saying, you know, this is the psalm of praise. This is one of the 22 psalms of praise in the Bible. Hallelujah. And there are 9 different aspects. The first thing psalmist is saying, praise the Lord from heavens. Swarg se Yehovah ki stuti karo. Hum zameen pe hain, lekin hum heaven mein ascend karke heavenly symphony ke saath. Jab aap heavenly music ke sang merge karoge, you will begin to worship Yah the way heaven does. You will come in alignment with the heavenly music. You will not create a discord. You will produce a music like homogeneous orchestra. You will become homogenized heavenly orchestra. You will hit the same octave. Hallelujah. Same notation, same keys. Or heaven. Ek adbhut baat छिपी है साम 148 में. पृथ्वी पे यहोवा के वो लोग, पीपल हु आर वॉश्ड इन द ब्लड, पीपल हु हैव गॉटन द कीज टू द किंगडम, पीपल हु नो हाउ टू एक्सेस हेवन, पीपल हु हैव लर्न्ड द आर्ट ऑफ असेंशन, दे नो हाउ टू असेंड टू द थ्रोन ऑफ द फादर इन द स्पिरिट एंड एंटर द हेवनली कॉरिडोर्स. Enter into the throne room of the Lamb and the Father, and they see, you know, the pattern of the heavenly things. And they bring down on the earth, and they replicate the earth according to the heavenly pattern. So, kya likha yahan pe? Ye zameen pe aradhana kar rahe hain log, lekin ye aradhana kar rahe hain from heaven. They are on the earth, but they are worshipping from heaven. So, that means they are connected with the heavenly beings. Seraphim, the cherub, the cherubim, the ophanim, the dominions and the powers and the principalities and the authorities, they are in alignment. They sync with the heavenly melody. Hallelujah. And all the saints that are perfected in heaven, they worship. The cloud of witnesses worships. The 24 elders worship. The heavenly judiciaries, the councils, the watchers worship. The archangel worship, ophanim worship. The 7 spirits of God that are before his throne, they worship. So there is such splendorous worship going on. And now this man is on the earth. Heaven. So what is he doing? जैसे orchestra को एक बंदा lead करता है, उसके हाथ में एक stick होती है, वैसे ऐसे stick घुमाता है, पूरा orchestra उस इंसान के इशारों पे बजता है. तो देखिए, ज़मीन पे रहने वाला बंदा, praise ye him all his angels, he is telling the angels, praise ye him his host, he is telling all the heavenly beings to worship him, praise ye him sun and the moon. Praise him, all he stars of the light. So all the heaven, the angelic host, all kind of living entities, the living being, the cherubim, the 4 faces creature, the ophanim, the archangels, and all dimensions of the angelic host, they are worshipping. The perfected saints are worshipping. The church of the firstborn is worshipping. Whole universe is now worshipping. Sun, moon, stars, everything. It's worshipping the Lord and creating a melody. Ek khoobsurat raag hai. Psalm 19 padhe. Puri kainat 24/7 Yehovah ki stuti kar rahi hai. Praise him, ye heavens of heavens, and all the waters that be above the heavens.
ऊपर पानी थे, वो पानी यहोवा की स्तुति करें, स्वर्गों के स्वर्ग यहोवा की स्तुति करें. लेट देम प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड फॉर ही कमेंडेड एंड दे वर क्रिएटेड. याहुआ की स्तुति करें क्योंकि यहुआ क्रिएटर गॉड, उसने अपने मुंह से बोला और वो सब पैदा हो गए. हालेलुया. लेट देम प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड फॉर ही कमेंडेड एंड दे वर क्रिएटेड. ही हैथ ऑल्सो एस्टैब्लिश्ड देम फॉर एवर एंड एवर. ही हैथ मेड अ डिक्री विच शैल नॉट पास. कौन डिक्री करता है भाई और बहनों? इट इज गॉड हु कैन पास अ डिक्री. The divine counsels can pass a decree. The watchers can pass a decree. But today, you know, every person is saying, I pass a decree. In America, in the month of March, some powerful pastors, powerful, like I would use a word, very, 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 with a pinch of salt, so-called apostles, they made a decree. They said, we are binding corona. Corona is going to decimate. They were sending heat waves to kill corona. In India, there were many. Wo joote maar rahe the hamare desh mein corona ko. Unki decreeyan pass nahi hui heaven mein. Unhone decreeyan banayi to zarur zameen pe, par heaven ne honor nahi kiya. Kyunki unki decreeyan false decrees hain. Kyunki wo heaven ke saath sync mein nahi hain. They are not in symphony with heaven. They don't understand what's going on in heaven. They don't hear heaven. That's why they are moving according to their own desire, according to their carnality, their flesh, according to their soul, and they are passing decrees and corona ko ye kar rahe hain, wo kar rahe hain, lekin hua kuch nahi. Decree wo hoti hai. अगर आप डिक्री पास करते हो यहोवा के नाम में, यीशु मसीह के नाम में, इट इज़ अ प्रोपेचुअल ऑर्डिनेंस. इट हैज़ टू बी रिकमेंडेड बाय हेवन. हेवन को उसे सपोर्ट करना होगा अगर आप कोई डिक्री करते हैं. तो भाई और बहनों, उस रेलम तक तो आपकी पहुंच ही नहीं है, तो क्यों ये दिखावे वाला काम करते हो? वचन को आप नहीं जानते हो, वचन की गहराई को नहीं जानते हो. तो यहाँ पे लिखा है यहोवा डिक्री करता है, और यहोवा की डिक्री हमेशा, इट स्टैंड्स फॉर एवर, इट शैल नॉट पास. प्रेज द लॉर्ड फ्रॉम अर्थ ई ड्रैगन्स एंड ऑल डीप्स. ये कौन है ड्रैगन्स? सी क्रीचर्स, माइटी ह्यूज सी क्रीचर्स. तुम भी यहोवा की स्तुति करो, गहराइयों यहोवा की स्तुति करो. फायर एंड वेपर, स्टॉमी विंड फुलफिलिंग हिज वर्ड. ये देखिए वर्ड्स नंबर 8, फायर, हेल, स्नो, वेपर, स्टॉम, विंड, दे आर ऑल ओबेइंग द लॉर्ड. ये प्रभु की आज्ञा मानते हैं. माउंटेन एंड ऑल द हिल्स, फ्रूटफुल ट्रीज एंड ऑल द सेडर्स, द बीस्ट एंड ऑल द कैटल, क्रीपिंग थिंग एंड लिविंग फाउल, kings of the earth and all the people, princes and all the judges of the earth, both young men and maiden, old men and children, praise the name of the Lord. Yahan pe agar aap dekhenge verse number 10 tak, fire, hail, snow, vapor, stormy wind, fir mountain, pahad aur fruitful trees, cedars, beast and all the cattle, the creeping thing and the flying fowl. ये सब यहोवा की क्या कर रहे हैं? स्तुति कर रहे हैं. ये डिक्री पास होगी आए. वर्स नंबर 11 इज डिस्टिंक्ट फ्रॉम वर्स नंबर 10. किंग्स ऑफ द अर्थ एंड ऑल द पीपल, प्रिंसेस एंड जजेस ऑफ ऑल द अर्थ, बोथ यंग मैन एंड मेडन, ओल्ड मैन एंड चिल्ड्रन, लेट देम प्रेज द लॉर्ड. किंग्स, वर्स नंबर 11, जमीन के राजा, जमीन के लोग, जो प्रिंस हैं, राजकुमार हैं, जो न्यायी हैं, जवान हैं, जो जवान औरतें हैं, बूढ़े हैं और जो बच्चे हैं, लेट देम प्रेज द लॉर्ड. अब जो ज़मीन पे रहने वाले लोग हैं वो सिंक नहीं कर रहे हेवन के साथ. ये देखिए सारी कायनात सिंक कर रही है, सारी कायनात मर्ज कर रही है हेवनली म्यूज़िक में. जब आप साम 148 वर्स 1 से पढ़ते हैं तो यहाँ पे लिखा यहोवा ने डिक्री पास की है, ये सभी उसके संग मर्ज कर रहे हैं. ड्रैगन कर रहे हैं, सब कर रहे हैं. वर्स फायर भी कर रहा है यहोवा की स्तुति, हेल भी कर रहा है, स्नो भी कर रही, वेपर कर रहे हैं,
और तूफान कर रहे हैं, अंधेरियां कर रही हैं, पहाड़ कर रहे हैं, पहाड़ियां कर रही हैं, फल देने वाले पेड़ कर रहे हैं, सिडर कर, लेबनान के बड़े बड़े सिडर कर रहे हैं, बीस्ट जानवर कर रहे हैं, जो सारे जो जंतु कर रहे हैं, जानवर कर रहे हैं, जो क्रीप करने वाली चीज़ें हैं, रेप्टाइल है, वो सब कर रहे हैं, सारा आकाश के पंछी यहोवा की स्तुति कर रहे हैं। वर्स नंबर 9 और वर्स नंबर 10 तक सारी कायनात कर रही है, लेकिन वर्स नंबर 11 में क्या कहता है भजन वाला, कि जो ज़मीन पे रहने वाले राजा हैं, राजकुमार हैं, न्यायी हैं, जवान औरतें, जवान लड़के, बूढ़े और बच्चे, तुम करो यहोवा की स्तुति। पृथ्वी पे इंसान नहीं कर रहा यहोवा की स्तुति, सिंक नहीं कर रहा है, मर्ज नहीं कर रहा है हेवनली म्यूजिक में। क्यों? क्योंकि इंसान के पास फ्रीडम है, लेकिन पूरी कायनात यहोवा के आदेश में चल रही है। वर्स नंबर 10 से कहानी चेंज हो रही है। वर्स नंबर 10 में जमीन को भजन लिखने वाला कह रहा है, तुम हेवनली सिम्फनी के संग मर्ज करो, सारे जानवर, पंछी, चौपाए, समुंदर के मैमल, सी क्रीचर, आकाश के उड़ने वाले पंछी, दरख्त, पेड़, पौधे, दानव, सारी कायनात, पहाड़, पहाड़ियाँ, समुंदर, झरने, नदियाँ, नाले, सूरज, चांद, तारे, आकाश, सब कुछ यहोवा की स्तुति कर रहा है। हेवनली म्यूजिक में रेजोनेट कर रहे हैं, ये हेवनली स्वर्गीय संगीत रिवर्बरेट कर रहा है, ये उसके संग सिंक में है, लेकिन इंसान सिंक में नहीं है। इंसान को आदेश है कि तुम भी करो यह की स्तुति। फिर क्या लिखा है, लेट देम प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड फॉर द नेम अलोन, फॉर हिज नेम अलोन इज एक्सलेंट, हिज ग्लोरी इज अबव द अर्थ एंड हेवन, पृथ्वी के ऊपर और स्वर्ग में उसका जलाल है। ही ऑल्सो एग्जॉल्टेथ द हॉर्न ऑफ हिज पीपल, द प्रेज ऑफ हिज सेंट्स, इवन ऑफ द चिल्ड्रन ऑफ ए पीपल नियर अन टू हेम प्रेज द लॉर्ड। पृथ्वी के सब कौमों, कबीलों, राजों, गरीब लोगों, अमीर लोगों, सब यह की स्तुति करो, लेकिन आखिरी वचन में प्रभु बता रहा है यहोवा परमेश्वर के संग हेवनली म्यूजिक में सिंक करने का भेद उसने इसराइल को दिया है। हालेलुया, इसराइल को दिया। पढ़िए रोमियों की पत्री 9 अध्याय दूसरे वचन से, आप देखेंगे ये सारे आराधना करने का भेद, परमेश्वर की सच्ची आराधना करने का भेद ये यहोवा ने इसराइल को दिया। परमेश्वर यहोवा ने इसराइल किसी और कौम के संग नहीं बांधी, परमेश्वर यहोवा ने अपने प्रॉमिसेस इसराइल को दिए हैं और किसी कौम को नहीं दिए। हैकल कैसे बनेगी जिसमें यहोवा वास करेगा, ये भेद यहोवा ने इसराइल को दिए हैं। तंबू का भेद यहोवा ने इसराइल को दिया है, आर्क ऑफ द कवनेंट पे उसके रहस्य यहोवा ने इसराइल को दिए, अपने प्रॉमिसेस वायदे यहोवा ने इसराइल को दिए, अपनी आराधना करने का ज्ञान, सच्ची आराधना का ज्ञान यहोवा ने केवल और केवल इसराइल को दिया है। उन्हीं के पास नबी भेजे हैं, उन्हीं के पास संत भेजे हैं, उन्हीं के पास प्रेरित भेजे हैं, उन्हीं को अपना कलाम दिया है। यहोवा का सच्चा कलाम इसराइली नबी से आता है, उनको ही दिया था उसने। लेपालक पुत्र होने का आत्मा उनको दिया है, अडॉप्शन उनकी है, महिमा उनको दी है। हालेलुया, इसराइल को ये भेद दिए हैं, जमीन की कौमों तुम सीखो और ये करो काम में आओ। हालेलुया, पहले सिम्फनी होगी अंदरूनी हार्ट की, इफ टू ऑफ यू शैल एग्री टचिंग एनी थिंग इट शैल बी डन ऑफ माई फादर। तो फिर कहता है इफ टू ऑफ यू गैदर इन माई नेम, गैदर के लिए वर्ड है सुनेगागो। अब सुने ध्यान से, दो चीजें मत्ती बता रहा है, अगर दो इकट्ठ मेरे नाम में इकट्ठा हो, इकट्ठा होने के लिए शब्द है सुनेगागो, जहां से हमारा वर्ड निकलता है सिनेगॉग। सुनेगागो बहुत इजी है, आप जी मैंने हमारे घर में मीटिंग आ जाओ, लोग आ जाएंगे, इकट्ठा हो गए, चर्च में मीटिंग है, लोग इकट्ठा हो जाएंगे। सुनेगागो इजी है, लोगों का फिजिकली इकट्ठा होना बहुत इजी है, आप इनविटेशन दो,
काफ़ी लोग रिस्पॉन्ड करेंगे, सुने गागो हो जाएगा, लेकिन सिम्फोनिया नहीं होता है। सुने गागो इकट्ठा हो गए लोग, आराधना करने बैठ गए, 15, 20, 30, 40, 50 चर्चेस के अंदर हज़ारों ही होते हैं, बड़ी बड़ी मेगा चर्चेस में। सुने गागो तो हो गया, इफ़ गैदर्ड इन माई नेम, मेरे नाम में इकट्ठा हो गए, लेकिन लिखा है एग्री के लिए जो वर्ड है वो है सुने गागो, एग्री के लिए जो वर्ड है वो है सिम्फोनियो, इकट्ठा होने के लिए जो वर्ड है वो है सुने गागो। सुने गागो तो होता है लेकिन सिम्फोनियो नहीं होता है। तो सीक्रेट है सिम्फोनियो में। सिम्फोनियो का मतलब हेवन से जो सिम्फनी आ रही है, हेवन से जो म्यूज़िक आ रहा है, ऑर्केस्ट्रा बज रहा है, हेवन का जो पैटर्न है, हेवन की जो वर्शिप है, हेवन की जो आराधना है, वो करनी है हमने, अपनी ज़मीनी नहीं करनी। तो आपको हेवन के संग सिंक होना पड़ेगा, तब आप जो कहेंगे वो हो जाएगा, क्योंकि आप और हेवन एक हो गए। तो हेवन से एक मेलोडियस फ्रीक्वेंसी 24/7 म्यूजिक वहां से निकल, आप जैसे आवाज आती है हेवन से, वर्शिप आ रही है, आप नीचे से वर्शिप कर रहे हो हेवन की वर्शिप को सुन के, तो एक रेजोनेंस क्रिएट। आपको मालूम क्वांटम फिजिसिस्ट क्या कहते हैं? क्वांटम फिजिसिस्ट से दैट दिस होल यूनिवर्स इज वाइब्रेटिंग, एवरीथिंग इज लेविटेटिंग। आपको स्थिर दिख रहा है सब कुछ, बिल्डिंगें खड़ी हैं, रियलिटी नहीं है, हर एक चीज रिवर्बरेट कर रही है, लेविटेट कर रही है। क्यों कर रही है? यहोवा की आवाज इसके पार हो रही है, हमारी रेजोनेंस है। जब आप 2, 3, 4 घंटे आराधना करोगे, आपकी बॉडी, आपकी शरीर, आपकी आत्मा, आपकी जान स्वर्ग की फ्रीक्वेंसी पे रेजोनेट करेगी। भाइयों और बहनों, मैं एक बड़ी अद्भुत बात आपको बताना चाहता हूँ, बहुत अद्भुत बात, मेरे जीवन में एक बहुत अद्भुत गवाही है। मैं नया नया जब प्रभु में आया तो मुझे अपना घर छोड़ना पड़ा, क्योंकि मैं यीशु मसीह का दीवाना हो गया। सड़कों पे जाके, चौकों पे जाके मैं प्रचार करता था, दुकानों में जाके वचन बांटता था, स्कूलों के अंदर जाके वचन बांटता था, फैक्ट्रीज़ में चला जाता था, रेलवे स्टेशनों पे जाके, बसों के अंदर घुस के प्रभु का वचन देता था, और मुझे और कुछ सोचता नहीं था। मेरे घर, मैंने जॉब छोड़ दी। मैं आज से 30 साल पहले 19 साल का था जब मैं जूनियर इंजीनियर बना, और मैं स्वीडिश कंपनी में जूनियर इंजीनियर लग गया। फ्यूचर तो बहुत ब्राइट था, मेरी माता ने बहुत मेहनत कर करके मुझे पढ़ाया था, तो मैंने सब कुछ छोड़ दिया और मैं दीवानों की तरह प्रभु की सेवा करता था। खाने को नहीं है कुछ भी, पहनने के लिए 2-3 जोड़ी कपड़े थे मेरे पास, मेरे जूतों के सोल नीचे से फट गए थे, और एक पुरानी टूटी साइकिल चला के मैं प्रभु का काम करता था। एक दिन मैं जा रहा था हाईवे पे, जब मैं हाईवे पे जा रहा था किसी शहर में प्रभु का वचन फैलाने के लिए, तो मैं दीवानों की तरह गाता था। मैं मेन हाईवे पे गीत गा रहा हूँ, गीत था, है 4 दिन का यहाँ रैन बसेरा, ना मैं किसी का ना कोई मेरा, है 4 दिन का यहाँ रैन बसेरा, मैं हूँ यीशु का, यीशु है मेरा। मैं गीत गा रहा हूँ, ये दुनिया ना मुझको भाए, तीर गमों के सबसे खाए, तीर गमों के सबसे खाए, कराते रहे हम श्यामों सवेरा, कराते रहे हम
श्यामो सवेरा ना मैं किसी का ना कोई। ये मैं गीत गाता जा रहा हूँ और गीत गाते गाते साइकिल चलाते मेरी आंखें बंद हो गईं। मुझे कुछ नहीं पता लगा, कोई साउंड आनी आए ना, मैं गीत गाता जा रहा हूँ और मुझे मालूम नहीं मैं बिल्कुल सेंटर में सड़क के साइकिल पे आ गया। पीछे से भाई और बहनों एक ट्रक आया बहुत तेज, और आपको बता रहा हूँ वो ट्रक बहुत तेज आया, तेजी से, और मैं अचानक साइकिल लेके सेंटर में हो गया और उस ट्रक वाले के मुताबिक वो ट्रक मेरे ऊपर से गुजर गया। सुनिए ध्यान से, ट्रक जो था इतनी तेज था कि मेरे ऊपर से ट्रक निकल गया और ट्रक के ड्राइवर को पक्का पता लग गया कि उसने ट्रक मेरे ऊपर चढ़ा दिया। सुन रहे हो आप मेरी बात? हालेलुया। ट्रक वाले ट्रक उसने मेरे ऊपर ट्रक चढ़ा दिया। भाई और बहनों हुआ क्या, अब सुनिए ध्यान से। मैं गाता जा रहा था और परमेश्वर की दया से कृपा से जब मैं भजन गा रहा था आत्मा में, मैं हेवन के म्यूजिक में सिंक हो गया, हेवनली मेलोडी में सिंक हो गया उस समय में जब मैं गा रहा था। गाता जा रहा मुझे नहीं मालूम क्या हो रहा है रोड पे। हालेलुया, ग्लोरी टू द लैम ऑफ गॉड। सुनिए ध्यान से, अद्भुत बात बहुत साल पहले मेरे जीवन में घटी। मेरे पीछे से ट्रक तेजी से आया, ट्रक वाले को लगा वो मेरे ऊपर से चढ़ा के ट्रक गुजर गया, लेकिन हुआ क्या, यहोवा परमेश्वर ने, क्योंकि मैं वर्शिप कर रहा था, हेवनली फ्रीक्वेंसी में मैं सिंक हो गया, तो आपको मालूम मैं ट्रक के बीच में से निकल गया। यहोवा परमेश्वर ने मेरी बॉडी की सोल की फ्रीक्वेंसी ऐसी बना दी कि ट्रक तेजी से आया मेरे ऊपर से निकल गया वो, लेकिन मुझे कुचल नहीं पाया। मेरे शरीर के मॉलिक्यूल्स को यहोवा ने ट्रक की स्पीड से ज़्यादा फास्ट कर दिया। ट्रक ऐसे मैं ट्रक के बीच में से निकल गया, ट्रक के बीच में से, अनबिलीवेबल थिंग। यहोवा परमेश्वर, आपको मालूम यीशु मसीह जब मुर्दों में से जी उठे दीवारों के बीच में से गुजर जाते थे, वो कमरा बंद था, यीशु मसीह डोर के बीच में से निकल गए। अब जो बॉडी यीशु मसीह के पास है, हेवनली बॉडी है, ये हेवनली फ्रीक्वेंसी से रेजोनेट करती है। परमेश्वर आपको आत्मा से भर देंगे, पवित्र आत्मा की कुवत से भर देंगे। परमेश्वर आपकी बॉडी को ऐसा बना देंगे कि आपकी बॉडी के मॉलिक्यूल्स फाइनर हो जाएंगे उस ऑब्जेक्ट से, आप दीवार में से गुजर सकते हैं। इट इज़ जस्ट अ मैटर ऑफ गॉड चेंजिंग योर फ्रीक्वेंसी। इट्स जस्ट अ मैटर देन गॉड कैन चेंज द फ्रीक्वेंसी ऑफ योर बॉडी, द वेरी रिदम, द रेजोनेंस। हालेलुया, ये वर्शिप में होता है, आराधना में। हालेलुया, कई बार जब मैं आराधना में बैठा परमेश्वर की, मैंने ऐसा फील किया जैसे मेरी बॉडी डिसअपियर हो रही है। आप हेवनली जोन के अंदर एंटर कर जाते हो। हालेलुया, स्वर्गीय जोन में। हालेलुया, आप असेंड करते हो पवित्र आत्मा के द्वारा। मैं कोई मिस्टिक बातें नहीं बता रहा हूँ आपको, कोई ईस्टर्न मिस्टिसिज्म योगा नहीं पढ़ा रहा हूँ आपको, मैं आपको कलाम बता रहा हूँ यहोवा का, जीवित वचन। हालेलुया, ये खुदा के कलाम में ये ब्लेसिंग है, जो चर्च की, चर्च कलीसिया की तो आँख भी नहीं पड़ी इन बातों के ऊपर, क्योंकि कलीसिया में पादरी लोग सीखना नहीं चाहते, ना वो चाहते हैं कोई और जिसके पास प्रभु का भेद है वो कलीसिया को सिखाए, ये भी नहीं चाहते, ये चाहते नहीं। मैं बहुत से पादरियों को देखता हूँ, उन्हें मालूम है कि इस खुदा के बंदे के पास परमेश्वर के भेद हैं, परमेश्वर के रहस्य हैं, परमेश्वर के रेवलेशन है, परमेश्वर की ब्लेसिंग है, ये लोगों को दे सक, वो नहीं, उनको अनुमति नहीं देते, इसलिए परमेश्वर ने चर्चेस बंद करवाई हैं। और परमेश्वर, आप देखिएगा चर्चेस बहुत सी कलीसियाएं, आपको मालूम अमेरिका में 30% चर्चेस विल बिकम एक्सटिंक्ट,
30% चर्चेज ख़त्म हो जाएंगी, मेगा चर्चेज ख़त्म हो जाएंगी। देखना आप, बड़ी बड़ी मेगा चर्चेज जो बिजनेस के अंदर, कॉरपोरेशन के अंदर कन्वर्ट हुई हैं, जहाँ मासिव ट्रेडिंग होती है, जहाँ पे हाइप क्रिएट की जाती है, झूठी हाइप क्रिएट की जाती है, फॉल्सहुड सिखाई जाती है, जहाँ पे वो सब बंद हो जाएंगी। देखना आप, एक नई वेव आ रही है पृथ्वी पे, सच्चे खादम सच्चे सेवकों को यहोवा खड़ा कर रहा है, जिनको उसने हेवन से रेवलेशन दिए हैं, जिनके अंदर हेवनली पैटर्न डाउनलोड किए गए हैं, वो सच्चे सेवक खड़े कर रहा है। और जो पादरी चर्च को बंद करेंगे, उनको आने नहीं देंगे, उनको यहोवा हटा देगा। मैं बहुत तेरों बहुत मैं हज़ारों बल्कि लाखों पास्टरों को जानता हूँ, मिलता हूँ, मैं उनकी स्पिरिट देखता हूँ कैसी है। वो सोचते हैं वो कलीसिया के बॉस हैं, ये जो कलीसिया बनी है, किंगडम बनी है, उन्होंने बनाई है, और वो किसी प्रभु के बहुत सच्चे दास हैं, आत्मिक प्रभु के संत हैं, पवित्र आत्मा के भेदों से भरे हैं, जो हेवन तक असेंड करते हैं, उनको वो नहीं आने देते चर्च में, क्योंकि उन्हें डर लगता है उनसे। जबकि सच्चे गडरिये कौन हैं, जो अपनी कलीसियाओं को रिष्ट पुष्ट करना चाहते हैं, ताकि उन्हें इस समय नाउ रेवलेशन मिले, अब जो प्रभु काम कर रहा है वो भेद उन्हें मिले, वो प्रकाशन मिले उन्हें। ये एक दिन जब प्रभु न्याय करेगा ना, प्रभु पादरियों से बहुत सवाल करेगा, बहुत मुश्किल होगा इन्हें प्रभु को अपना चेहरा दिखाना, क्योंकि पवित्र आत्मा इनके संग बोला कि ये मेरा दास है, इसके ऊपर मेरा हाथ है, इसको मैंने ब्लेस किया है, ये आएगा, ये काम करेगा, लेकिन वो चाहते नहीं। आत्मा बेशक बोलता रहे, पर वो करेंगे नहीं ऐसा, क्योंकि उनके अपने प्रोटोकॉल्स हैं, उनकी चर्च की अपनी कमेटी है, उनका अपना बोर्ड है, उनके अपने डीकन्स हैं, और उनमें से हो सकता है 80% लोग शारीरिक हों, जो चर्च बोर्ड कमेटी बनाई है उन्होंने। बहुत सारी चर्चेज ऐसी हैं भाई और बहनों, जो केवल गुड फ्राइडे, ईस्टर, क्रिसमस सेलिब्रेट करती हैं, बस जब वो ऋतु सीज़न आएगा तब वो जागृत होते हैं। हर साल उन्होंने वही काम करना है, क्योंकि वो ये सोचते हैं जनवरी फरवरी बाकी के जो मंथ हैं वो तो बेकार हैं। हालांकि ये यहोवा का कैलेंडर नहीं है, उनको यहोवा के कैलेंडर का कुछ भी नहीं पता, यहोवा के पैटर्न का कुछ भी नहीं पता। वो अपने रीति रिवाज, जैसे मेथोडिस्ट का रीति रिवाज है जी, ये CNI का रीति रिवाज है, ये बैप्टिस्ट का है, ये एपिस्कोपिलियन का है, वही पैटर्न हमने फॉलो करना है। गुड फ्राइडे ईस्टर आएगा तो कन्वेंशन करेंगे, और क्रिसमस के टाइम हम कैरल सिंगिंग करेंगे। भाई और बहनों, वो प्रभु की आवाज़ ही नहीं सुनते। मैंने आपको बताया हेवन में असेंड करना पड़ेगा, मैंने साम 148 से आपको बताई गहरी बातें। कायनात तो कर रही है उसकी स्तुति, लेकिन 148 वर्स नंबर 10 से वो हुक्म दे रहा बाकियों को, तुम करो। और मैंने आपको बताया प्रभु कहते हैं Matthew 18:19 में, इफ टू ऑफ यू शैल एग्री, पहले एग्री कहते हैं, इफ टू ऑफ यू शैल एग्री, एग्री के लिए वर्ड है सिम्फोनियो। सबसे पहले अंदर सिम्फनी बने, सिम्फोनियो हो हार्ट में, सिम्फोनियो दिल के अंदर, फिर प्रभु बात करते हैं वेयर टू और थ्री आर गैदर्ड। गैदर्ड के लिए शब्द है सिनेगागो, जहाँ से सिनेगॉग वर्ड निकलता है। पहले दिल की एग्रीमेंट की बात कर रहे हैं। अगर दो लोगों का दिल सुनेगागो, अगर दो लोगों का दिल क्या करे, सिम्फोनियो करे, हेवन के संग कनेक्ट होना चाहिए दो लोगों को। हेवन की वर्शिप, हेवन का म्यूज़िक, हेवनली पैटर्न को पकड़ना है, हेवनली पैटर्न देखना है, जैसे मोसेस ने देखा, जैसे पॉल द अपोसल ने देखा, वो हेवनली पैटर्न को अपने जीवन में उतारना है, अपनी सेवकाई, अपनी चर्च में हेवनली पैटर्न उतारना। आपने अल्फा ग्रुप वो दे रहा है टीचिंग का करिकुलम, वो फलाना इग्नाइट वाला वो दे रहा है, वो दूसरा ये पैटर्न दे रहा है, उसी पैटर्न पे नहीं चलाना आपने। ये चीज़ें पुरानी हो गई हैं, नया पैटर्न ढूंढिए जो यहोवा इस समय हेवन में कर रहा है। लिखा है टू ऑफ यू शैल एग्री, हालेलुया, टचिंग एनीथिंग, टू ऑफ यू शैल एग्री, सिम्फोनियो, ये अंदरूनी है सिम्फोनियो, ये उनके अंदर होगा जो हेवन के संग कनेक्ट है, जो स्वर्ग के संग जुड़े हैं, जो हेवन के संग सिंक हैं, जो हेवन के संग इनकॉर्पोरेटेड हैं। इफ टू ऑफ यू शैल एग्री, फिर वर्स नंबर
20 में बात करता है, वेयर एवर टू और थ्री आर गैदर्ड, सुने गागो की बात बाद बात में करता है, पहले इंटरनल सिम्फनी की बात करता है प्रभु का वचन। सुने गागो तो आप कर लेते हो, इकट्ठे हो गए घर में, मीटिंग कर ली, साज बजा लिए, चर्च में इकट्ठे हो गए कर लिए, लेकिन वर्स नंबर 19 वाला सिम्फोनियो कब होगा भाई? सुने गागो इज ईजी, लोगों को इकट्ठे कर लिया, सुने गागो हो गया। सुने गागो से पहले होगा सिम्फोनियो, इंटरनल सिम्फनी। हालेलुया। परमेश्वर भाई और बहनों घमंड से घृणा करता है। बहुत सारे अगुए घमंड से ओत पोत हैं, भरे हुए हैं, और लोगों के बारे में गलत धारणाएं बनाई हैं उन्होंने, गलत ढंग से जज किया हुआ है। तो मैं देख रहा हूं कि यहोवा परमेश्वर बहुत बड़ी उथल पुथल करने जा रहा है पृथ्वी पे, बहुत बड़ी उथल पुथल चर्च के लिए आ रही है। इसलिए चर्च बहुत डेमोक्रेटिक हो रही है, इसलिए पादरी लोगों को जैसे वेटर केटर करता है ना अच्छे रेस्टोरेंट में, ऐसे केटर कर रहे हैं, कहीं लोग भाग ना जाएं, दौड़ ना जाएं, डर है उनके अंदर। ये काम कर रहा है खुद प्रभु, क्योंकि प्रभु वो मिनिस्ट्री खड़ी करनी चाहता है जो हेवनली पैटर्न पे बनाए मिनिस्ट्री को, अर्थली पैटर्न पे नहीं। आप जिस ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हो उसी की किताबें पढ़ाते हो, उसी की थियोलॉजी सिखाते हो, उसी का हर्मोन्यूटिक्स सिखाते हो चर्च को, परमेश्वर खुद बोलना चाहता है डायरेक्टली, खुद कलाम को खोलना चाहता है। परमेश्वर लौट रहा है कलीसिया में, कलीसिया उसकी दुल्हन है। हालेलुया। आप 100 बाहर रखें अभिषिक्त दासों को अपनी कलीसिया से, यहोवा उन्हें लेके आ रहा है जिनको उसने हेवनली पैटर्न दिया हुआ है। हालेलुया। अब जो नेक्स्ट मूव है वो अलग है पृथ्वी पे। हालेलुया। थैंक यू जीसस। हाइप क्रिएट करने वाली मिनिस्ट्री से यहोवा को घृण है। जब आप केवल हाइप क्रिएट करते हो, तेल आ रहा आपके हाथों पे, गोल्ड डस्ट आने लगी आपके हाथों पे, ये होने लगा, आप पूरा जोर लगाते हो, कुछ भी नहीं होता, ये विचक्राफ्ट है, सुन लीजिए। जब हाइप क्रिएट करते हो ना, मिरकल होने जा रहे हैं, लोग सोचते हैं हमें एटमॉस्फेयर क्रिएट करना। अरे भाई आप कौन हो एटमॉस्फेयर क्रिएट करने वाले? जब होली स्पिरिट आता है वो खुद एटमॉस्फेयर बना लेता है, हमें केवल उसकी परस्तिश करनी है। वो खुद एटमॉस्फेयर बनाएगा, एटमॉस्फेयर फॉर मिरकल्स, एटमॉस्फेयर फॉर साइंस एंड वंडर, ही विल कम एंड क्रिएट एटमॉस्फेयर फॉर हीलिंग। ऑल यू नीड टू डू इज सीक हिम विद ऑल योर हार्ट, lay aside all malice, lay aside all naughtiness and superfluity of sin, lay aside all kind of sin that so easily beset you and ask him to cleanse you in the blood of the lamb, ask him that he may purify you with the fire, ask him that he may purify you with the word, the water of the word, sanctify your life, consecrate and seek him. Sara kaam uska hai, miracle produce karne ka zor maine thoda lagana hai, हीलिंग करने का जोर मैंने थोड़ा लगाना है, एटमॉस्फेयर क्रिएट करके, मैंने सिर्फ प्रेयर करनी है, उसको ढूंढना है, वो अपने आप हील करेगा, वो अपने आप अद्भुत काम करेगा, वो अपने आप मौजे करेगा। हालेलुया। ये काम मेरा नहीं है, ये काम यीशु मसीह का है, ये काम पवित्र आत्मा का है। हालेलुया। तो भाई और बहनों, पवित्र आत्मा के आप अगर चलाए चलते हो तो गोल्ड डस्ट अपने आप गिरेगा, अगर उसकी मर्जी है, ज्यूल्स डायमंड अपने आप गिरेंगे, आपको हाइप क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। देख के दूसरे प्रीचरों को वैसी आप हाइप क्रिएट करना चाहते हो, ये विच क्राफ्ट है। ऐसा विच क्राफ्ट चर्च के अंदर बहुत चल रहा है, फेथ टीचिंग के नाम पे, पॉजिटिव स्पीकिंग के नाम पे, कई तरह को तोड़ मरोड़ के कलाम को, क्योंकि लोग वचन नहीं जानते ओरिजिनल क्या है, कलाम क्या लिखा है वहाँ पे, क्या स्पिरिट है कलाम की। तो भाई और बहनों, सच्चे कलाम के संग जुड़िए। हालेलुया। और केवल सच्चे कलाम के संग जुड़िए और खोलिए अपने दिल को, सीखिए सच्चे कलाम को, बंद मत कीजिए दरवाजे अपने जीवन के और अपनी चर्चों के। प्रभु आपको हिसाब लेगा, आपसे पासवानों से हिसाब लिया जाएगा, परमेश्वर लेगा हिसाब, मुझे बताया उसने। हालेलुया।
खुदावंद हम आपका धन्यवाद देते हैं आज के दिन के लिए। खुदावंद मेरे दिल में सिम्फनी हो, मैं मेरी पत्नी मेरे बच्चे जब मिलके आपके हुजूर में आए हमारे अंदर ऑर्केस्ट्रा बजे, हेवनली मेलोडी बजे। जब हम अकेले अकेले भी आराधना करें परस्तिश करें 24/7 हमारे जीवन के हर दिन हमारे अंदर खुदावन सिम्फोनियों हो। मैं सिम्फनी बनना चाहता हूँ, हेवन के संग रेजोनेट करना चाहता हूँ, हेवन के संग संग चलना चाहता हूँ। हेवन का ब्लूप्रिंट मेरे जीवन में पूरी तरह उतारिए, स्वर्ग का नक्शा उतारिए, स्वर्ग के नक्शे के अनुसार मेरा जीवन। मैं ऐसे बातें ना बड़ी बड़ी बोलता रहूं प्रचार में, जो गोरों के जुमले हैं वो बोलता रहूं, उससे कुछ नहीं होगा। खुदावंद मैं तेरी आवाज़ को सुनूं, तुझे जानूं खुदावंद, हालेलुया, मेरे दिल में सिम्फनी डाल, हेवन के फाटकों से मैं प्रवेश करके मेमने के सिंहासन के आगे जाऊं, पिता के सिंहासन के आगे जाऊं, उस भीड़ के संग जो सफ़ेद वस्त्र श्वेत वस्त्र पहन के खजूर की डालियां लेके खड़ी तेरी स्तुति कर रही है, और वो भीड़ जो हर जाति हर नस्ल हर रंग हर कौम हर मुल्क हर टाइम और एज में रिडीम किए गए लोग हैं, जो बर्रे की स्तुति करते हैं, जो यहोवा के सिंहासन के आगे खड़े हैं, जो ट्रिबुलेशन के बीच में से उठाए गए हैं, वो संत खुदावन तेरी इबादत कर रहे हैं, रिडीम्ड 24 बुजुर्ग अपने क्राउन तेरे चरणों में रख रहे हैं और इबादत कर रहे हैं, 7 स्पिरिट्स तेरी आराधना कर रहे हैं, एंजल्स कर रहे हैं खुदावन, और खुदावन यहोवा पिता सराफ कर रहे हैं तेरी परस्तिश। हालेलुया, कायनात तेरी इबादत कर रही है, हेवन में ग्लोरियस म्यूजिक चल रहा है, स्वर्ग के संग मेरा हार्ट सिंक हो, मेरा जीवन सिंक हो, मेरा घराना हेवन के संग सिंक हो। हम तेरी कॉलोनी है पृथ्वी पे, जैसे तेरी मर्जी स्वर्ग में होती है वैसे हमारे जीवनों में हो, हमारे जीवन हेवनली पैटर्न पे हो खुदावन, स्वर्गीय पैटर्न पे। हम तेरा धन्यवाद करते हैं, तेरा धन्यवाद करते हैं खुदावन, हालेलुया। साम 150 पढ़िएगा, यहोवा की स्तुति के लिए कहा गया है अलग अलग साज बजा के, स्तुति आराधना परस्तिश। लेकिन भाई और बहनों हेवन के संग रेजोनेट करने वाली चाहिए, हमें अपना म्यूजिक टैलेंट शो नहीं करना है, मुझे हमें अपने ज़मीनी ऑर्केस्ट्रा नहीं बनाने, हेवन की नकल करनी है सिर्फ। तो भाई और बहनों खोलिए अपनी आत्मा, खोलिए अपना दिल और कान, ताकि आप असेंड कर सकें हेवनली रेल्म में और स्वर्ग के नक्शे पे चलें, जो स्वर्ग कहता वो कहें, अपनी मर्जी से बड़े बड़े जुमले मत हांकते जाइए। हियर हेवन, स्वर्ग को सुनिए, वो ही प्रस्तुत कीजिए जो हेवन कर रहा है। हालेलुया प्रभु। देखिए मैं कई बार रात को 12 बजे भी सोता हूँ तो भी प्रभु मुझे 3 बजे 4 बजे सुबह उठा देता, अपने आप उठाता है प्रभु, मैं अपने बल से कुछ नहीं कर रहा, उपवास अपने जोर से नहीं रख रहा, प्रभु अपनी कुदरत देते हैं, अपना बल देते हैं। और ये कोई प्रदर्शनी करने के लिए नहीं है, ये सब ये स्पिरिचुअल बातें ट्रेडिंग के लिए नहीं है कि हम इनकी प्रदर्शनी करें, इनको शोकेस करें और लोगों को इम्प्रेस करें ताकि लोग हमें पैसा दें। ये विच क्राफ्ट है, ये जादूगरी है, यहोवा की नज़र में घृणित है, ये वो बलिदान है जो दुर्गंध है यहोवा के नॉसिल्स के लिए। हम सच्ची परस्तिश सच्ची इबादत करें, हालेलुया, और यहोवा के लिए करें। मैं गाता हूँ प्रभु के सन्मुख, प्रभु के लिए गाता हूँ, सच बता रहा हूँ आपको। और मैंने बहुत से वर्शिप लीडर देखे हैं जिनको बढ़िया प्रोग्राम करना आता है, रॉक स्टार की तरह लोगों को हिलाते हैं नचाते हैं सब कुछ करते हैं, लेकिन स्वर्ग तो बंद होता है उनके ऊपर। स्वर्ग हेवनली म्यूजिक हेवनली मेलोडी का कुछ भी नहीं मालूम उनको, हालेलुया। तो भाई और बहनों जब तक आप हेवन के संग कनेक्ट नहीं है, यीशु मसीह नासरी 24/7
हेवन के संग कनेक्ट था। आपको मालूम वो क्या कहता है निकुदेमस से? वो कहता है कभी किसी ने पिता को नहीं देखा, ये हकीकत है। यहोवा पिता का तेज कभी किसी ने नहीं देखा, जिन्होंने देखा पुराने नियम में सब ने यीशु मसीह को देखा है। यीशु मसीह कहते हैं पिता को कभी किसी ने नहीं देखा, इकलौता पुत्र जो पिता की गोद में है। अब यीशु मसीह देह में है और निकुदेमस के सामने खड़े हैं और निकुदेमस से बातें कर रहे हैं, लेकिन निकुदेमस से कह रहे हैं इकलौता पुत्र जो पिता की गोद में है। जब यीशु मसीह ज़मीन पे खड़ा है निकुदेमस से बातें कर रहा है, उस समय यीशु मसीह पिता की गोद में भी है। ग्रीक वर्ड है कोल्पस, कोल्पस जिसका मतलब इंटमेट विद द फादर। दो ही वॉज वॉकिंग इन फ्लैश ऑन द अर्थ, दो ही हैड टेकन फ्लैश एंड बोन्स, येट ही वॉज विद द फादर एट ऑल टाइम्स। ही वॉज स्टिल कनेक्टेड विद द फादर द वे ही वॉज कनेक्टेड इन इटर्निटी। ही वॉज स्टिल विद द फादर, ही वॉज वन विद द फादर, इवन दो ही वॉज हेयर ऑन इन द बॉडी। हालेलुया। वो कभी भी हेवन की सिंक से आउट नहीं हुआ जब पिता ने उसको पाप बना दिया। हमारी लानतें, हमारा श्राप, हमारा कर्ज उसके ऊपर डाल दिया। तो हबक्कुक 1:14 में लिखा है कि यहोवा इतना पवित्र है कि वो पाप को देख भी नहीं सकता। तो पिता ने सिर्फ देखना बंद कर दिया यीशु मसीह को। यीशु मसीह चिल्लाया, माई गॉड व्हाई हैव यू फॉरसेकन मी, एलाई एलाई लामा शबक्तानी। हालेलुया। वो कभी सिंक आउट ऑफ सिंक नहीं हुआ पिता। मेरा पैटर्न यीशु मसीह है, मेरा रोल मॉडल यीशु मसीह है। मैं यीशु मसीह को एक्सप्लोर करता हूँ प्रतिदिन। प्रभु ने मुझे कहा आज से बड़े साल पहले, लगभग 26-27 साल पहले, मैं तुझे वचन से दिखाऊंगा यीशु मसीह कैसे चलता है, यीशु मसीह कैसे बैठता, कहाँ बैठता है, यीशु मसीह हंसता है, यीशु मसीह रोता है, यीशु मसीह गमगीन होता है, कैसे यीशु मसीह काम करता है। मैं तुझे सिखाऊंगा पवित्र आत्मा के द्वारा। तो मैं उसे ही देखता हूँ, उससे ही सीखता हूँ। आपको भी ऐसा करना है। पिता आपको दिखाएगा पैटर्न। सब कुछ यीशु मसीह में छिपा हुआ है। देखें वो कैसे बैठता है, कैसे चलता है, कैसे हंसता है, कैसे रिजॉइस करता है, कौन सी चीज़ों से घृण करता है, कौन सी चीज़ों से पसंद है, कौन सी चीज़ों से पसंद नहीं है, कौन सी चीज़ों से खुशी देती है, कौन सी चीज़ों से वो गमगीन होता है, किसके वो पास जाता है, कौन सी चीज़ें यीशु मसीह को अट्रैक्ट करती हैं, कौन सी चीज़ें यीशु मसीह को रिपेल करती हैं। ये सीखिए कलाम से। हालेलुया। मैंने आपको बताया डिफरेंट लेवल्स हैं। पहले यीशु मसीह दास बनाता है, सर्वेंटहुड की मैंने टीचिंग दी। फिर यीशु मसीह कहता अब मैं तुम्हें सर्वेंट नहीं कहूँगा, फ्रेंड्स कहूँगा, तुम मेरे मित्र हो। मित्र के बाद पार्टनरशिप है, फिर वो तुम्हें पार्टनर बनाएगा अपना। अलग अलग डिमेंशंस हैं यीशु मसीह के संग रिश्ते की। तो आइए सीखें खुदावंद के कलाम से गहरी बातें। हालेलुया। खुदावंद हम आपका धन्यवाद देते हैं। यीशु मसीह हम आपको देखते हैं, आप हमारे रोल मॉडल हो, आप तो जीवित हो। प्रभु हम आपका दीदार करते रहें दिन भर, रात के पहरों में भी, हमारे ख्वाब और जहाँ पे ख्वाब पैदा होते हैं वो जो स्टोर हाउस से, जब वो पवित्र हैं खुदावंद आपकी हजूरी से, हमें आपके ही ख्वाब आते हैं। सपनों में भी खुदावंद आपकी हजूरी दिखती है, आप हमें कलाम सिखाते हो जब हम सो रहे होते हैं। प्रभु मैं थोड़े घंटे भी सोता हूँ लेकिन आप मुझे रिफ़्रेश कर देते हो। आप प्रभु अच्छी सेहत दीजिए, सबसे बड़ी बरकत है गुड हेल्थ। पैसे के मगर मत भागिए पैसे के पीछे, धन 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 इसके पीछे भाग रहे हो आप, ये धन धनाधन नहीं होगा। वो पैसा आप इकट्ठा करते हो और सबसे कीमती चीज़ है आपकी सेहत। सेहत को दांव पे लगा के पैसा इकट्ठा करते हो। तो जब सेहत होती है ना बढ़िया, तब पैसा नहीं होता आपके पास। फिर आप सेहत को बेच के पैसा इकट्ठा करते हो, फिर पैसा आ जाता है और सेहत चली जाती है। फिर आप वही पैसा डॉक्टरों को देते हो और सेहत लेना चाहते हो। तो कितनी स्टूपिड बारगेनिंग है ये। तो सबसे पहले परमेश्वर से अच्छी सेहत मांगे,
उसके प्रिंसिपल्स, उसके सिद्धांत, उसके डाइटरी लॉज जो उसने कलाम में दिए हैं उनको फॉलो करें। परमेश्वर ने जो मॉरल प्रिंसिपल, आपको मालूम बहुत से लोग सिक क्यों होते हैं? पाप की वजह से इमोरालिटी होती है, सेक्सुअल इमोरालिटी होती है, गंदगी होती है, रात को गंदी तस्वीरें देखते हैं, गंदी फिल्में देखते हैं, तो मॉरली सिक हो जाते हैं। फिर फिज़िकली, जब मॉरली आप सिक होते हो तो आपकी बॉडी रिस्पॉन्ड करती है मॉरल सिकनेस को। प्रभु ने कितनी बार कहा लोगों को, छत फाड़ के एक व्यक्ति को नीचे लेकर आए, यीशु मसीह क्या कहता उसको? यीशु मसीह कहता है, बेटा तेरे पाप क्षमा हुए। वो सिक क्यों था? पाप की वजह से था। उस अंधे को जो उस व्यक्ति को जो 38 साल से मफलूज था, उर्दू में लिखा मफलूज, इनवैलिड था, टांगे हाथ कुछ नहीं चलते थे, हार्ट चलता था, ब्रेन चलता था, गठरी की तरह बना पड़ा था 38 साल से, उसे यीशु मसीह चंगा कर देते हैं और कहते हैं, क्या कहते हैं? आगे से पाप मत करना, क्योंकि इससे भी बुरी चीज़ तेरे ऊपर आ जाएगी अगर तू पाप करेगा। तो भाई और बहनों, मॉरल लाइफ, नैतिक जीव, आँखें शुद्ध हों आपकी, पुरुष स्त्रियों को देखें रोशनी में, पवित्रताई में, स्त्रियां पुरुष को देखें पवित्रताई में। आपका जो मन है ना, मन, ब्रेन, ख्याल जो आते हैं, विचार आते हैं, वो पवित्र होने चाहिए। स्ट्रगल है बहुत बड़ी, मैंने स्ट्रगल से गुजरा हूँ, लेकिन एक टाइम आएगा जब प्रभु आपको क्लेंज कर देगा। तो ये ईजली नहीं होगा, इसको समय लगता है। आपको प्रभु के पीछे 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 चलना है। उपवास, प्रार्थना, उपवास, प्रार्थना, उपवास, प्रार्थना, क्रेजी लोगों की तरह फास्टिंग और प्रार्थना, फास्टिंग और प्रार्थना। मेरे जॉज दुखते हैं, ये जॉज ना, मैं रात रात अन्य अन्य भाषा बोलता रहता हूँ, कई बार रात रात प्रार्थना करता रहता हूँ, पूरी पूरी रात। समटाइम आई जस्ट ब्लेस द लॉर्ड, आई टेक अ नाइट टू प्रेज हिम। प्रभु को कहता हूँ, आज की रात तुझे सिर्फ प्रेज करूँगा प्रभु, आज की रात सिर्फ तेरे आगे जबूर गाऊँगा, आज की रात प्रभु यीशु मसीह सिर्फ तेरी वर्शिप करूँगा, आज का दिन खामोशी से तेरे चरणों में बैठा रहूँगा, कुछ दिन मैं अब सिर्फ वचन बोल बोल के पढ़ता जाऊँगा। ऐसे अपनी लाइफ में अलग अलग वेराइटी लाइए स्पिरिचुअल लाइफ में। अगर आप अपनी स्पिरिचुअल लाइफ में इनोवेशन लाएंगे, वैरायटी लाएंगे, और वो भी पवित्र आत्मा के द्वारा, अपने जोर से नहीं, तो आपकी स्पिरिचुअल लाइफ बहुत रोचक बन जाएगी, दिलचस्प होगी, एंड यू विल लव टू प्रे। जब आपको हंगर होगी ना टू प्रे, समझ रहे हैं आप, वो है कि आप आत्मा की भरपूरी पा रहे हो। हालेलुया। तो भाई और बहनों, हालेलुया, यीशु मसीह के दीवाने बन जाइए, उसके पीछे भागिए, उसे खोजिए। और दुनिया में कुछ भी खोजने के लायक नहीं है, उसे खोजिए। यीशु मसीह पूछता है मरियम मगदलीनी से, व्हाई आर यू वीपिंग, होम आर यू सीकिंग। एंजल भी पूछते हैं, हालेलुया, हम यीशु मसीह तेरे दीवाने हैं, द ओनली वन वी सीक इज यू, यू आर द डिज़ायर ऑफ द एजेस, You are the delight of our heart. You are my lifeline, Jesus. You alone I seek. Whom do I have on the earth but you? And whom do I have in heaven besides you? Hallelujah. My life latches onto you, Lord God. You are my rock. You are my stronghold. Lord, you are my hope. You are my faith. You are my health. You are my healing. You are the days of my life on the earth. You are everything, Lord, my family, Lord, my ministry, the purpose of my life, each day upon the earth, every moment that I have, and every breath that I breathe is you, Jesus. I love you, Lord. I love you with all of my heart. Teach me to love you, Lord. The days, the month that I didn't love you, that I didn't walk appropriately with you, that I walked in sin, Lord, I deeply regret, and not only regret, I repent, Lord, that you would erase every memory that is hurting and painful, the memory of the past. I pray for these loved ones. Lord, let there be no regret. Lord, we can make up for the lost years. We can make up for the spoiled months, the squandered lifespan
that we did not walk with you, that we did not love you the way we should have, that we didn't seek you, Lord. Lord, your word says, wait upon the Lord. They that wait upon the Lord, they shall mount up with wings. Jo Yehovah ki baat johenge, unko ukabon ke pankh milenge. Wo fly karenge, chalenge nahi, daudenge nahi, they will fly. तो खुदावंद मैं तेरे हजूर में आता हूँ, चरणों में तेरे बैठता हूँ, मेरा दिन मेरी दिनचर्या, मेरी सुबह मेरी सांझ मेरी दोपहर मेरी रात तू ही है खुदावंद। तुझे छोड़ मेरे जीवन में और कोई काम नहीं है खुदावंद, ना ही मेरे जीवन का कोई उद्देश्य है। तू ही है खुदावंद मेरी लाइफ लाइन, मैं तुझे ढूंढता हूँ, तेरी तमन्ना करता हूँ खुदावंद। मैं ये दुआ करता हूँ इन लोगों के लिए खुदावंद, एक गहरा पैशन इनके दिल में डाल तेरे लिए खुदावंद। जो सता पे हैं लोग, सरफेस पे हैं, उन पे दया कर, उन्हें गहरा लेके जा खुदावंद। ये डेड चर्चैनिटी, डेड क्रिश्चियनिटी किल कर देगी लोगों को खुदावंद। आग भेज पवित्र आत्मा की अग्नि। मैं एक एक जन को तेरे हजूर में छिपाता हूँ, एक एक जन को, जितने ऑनलाइन हैं खुदावंद, तेरा वचन सुन रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं, एक एक को तेरे खून में छिपाता हूँ खुदावंद। सुबह उठना सिखा लोगों को, सुबह उठना, सुबह उठना सिखा, ताकि लोग तेरे हजूर में आके कहें, तड़के मैं तैनू ढूंढा या रब मेरे खुदाया, तड़के मैं तैनू ढूंढा। ढूंढते हैं आप खुदावंद को, तो मैं दुआ करता हूँ खुदावंद आपको मसा करे कि आप उसे ढूंढें, केवल ढूंढने वाले बन जाएं। प्रभु एक एक जन को तेरे लहू में छिपाता हूँ, इनके परिवारों को, घरानों को तेरे खून में छिपाता हूँ। मुझे मालूम है, मुझे प्रभु ने बोला, जो ये वचन सुन रहे हैं लोग, भाई और बहनों, जनवरी में मुझे प्रभु ने बता दिया था कि पृथ्वी पे बहुत बुरा समय आ रहा है। इनफैक्ट दिसंबर 2019 में कि 2020 इज़ गोइंग टू बी अ टेरेबल ईयर, प्रभु ने मुझे बताया था कि बर्थ पैंग्स स्टार्ट होंगी, जच्चा की पीड़े शुरू हो जाएंगी। और मुझे इस वायरस के बारे में बताया था, इट्स गोइंग टू बी वेरी डेडली, इवन दो इट्स नॉट पैंडेमिक एज सच, सिंस इट्स नॉट द मॉर्बिडिटी रेट इज़ नॉट दैट हाई। बट अभी देखिएगा आप, ये करेगा क्या, इसके संग जो फियर अटैच्ड है, इसको जो दुनिया की गवर्नमेंट पॉलिटिशियन मैनिपुलेट कर रहे हैं, उससे दुनिया की इकॉनमी का बैंड बज रहा है, लोगों का जीवन कैसे बदल गया देखिए। परमेश्वर ने लोगों को घरों में बंद कर दिया इसलिए कि लोग तौबा करें, पश्चाताप करें और प्रभु की ओर मुड़े। लेकिन लोगों ने क्या किया, लोगों ने फ़ोनों में जाके अडल्ट मूवी, अडल्ट कंटेंट देखना शुरू कर दिया। आपको मालूम व्यभिचार बढ़ा लॉकडाउन के दौरान, औरतों के अंदर ऐसी गंदी आत्मा आई सेक्सुअलिटी की, पुरुषों के अंदर गंदी आत्मा आई सेक्सुअलिटी की, गंदे काम मैंने अपनी स्पिरिट में महसूस किया। इमोरालिटी, डिबॉचरी, सेक्सुअल परवर्जन ग्रू ड्यूरिंग द लॉकडाउन। तो ये ऐसे होता है कि जब प्रभु ने सजा देनी होती है तो पहले पाप का घड़ा भरना चाहिए। बहुत सारे लोग अपने पाप का घड़ा भर रहे हैं। प्रभु के वचन में लिखा है, रेवलेशन में, इन दिनों में क्या होगा, वचन में लिखा है, धर्मी और धर्मी होता जाएगा, शुद्ध और शुद्ध होता जाएगा और पापी और पाप में गिरता जाएगा। ये समय नहीं है पाप कमाने का, ये समय है पवित्र आत्मा की आग में चलने का। मुझे प्रभु ने बताया बहुत सारे लोग जो इस समय रिबेलियन में चलेंगे, पाप में चलेंगे, बदकारी में चलेंगे, गंदे कामों में चलेंगे, बहुत सारे लोग यीशु मसीह की आमद को मिस कर देंगे। जब वो आएगा वो उठाए नहीं जाएंगे। ये ट्रायल का टाइम चल रहा है, ट्रायल हो रहा है बहुत सारे लोगों का, उनको ट्राई कर रहा है, तराजू में तोला जा रहा है उनके अंदर क्या है, व्यभिचार है, वासना है, धन का लोभ है, संसारिक चीज़ों की कामना है, गंदे ख्याल, गंदी वासनाएं हैं, या वो प्रभु के खोजी हैं। तो मैं आपको यीशु मसीह के नाम में रिकमेंड करता हूँ, वचन पढ़िए भाई और बहनों, 10 चैप्टर पढ़ें,
मैं शुरू करना चाहता हूं आप लोगों को बाइबल पढ़ाने का एक करिकुलम। 1100 चैप्टर हैं बाइबल में, 100 चैप्टर पढ़ें रोज के तो 11 दिन में, 50 पढ़ें तो 22-23 दिन में, 25 पढ़ें डेली चैप्टर तो ऑलमोस्ट 48 डेज में। समझ रहे हैं आप? पढ़िए, गेट एक्वेंटेड विद द वर्ड ऑफ गॉड। आपकी टिप्स भी होना चाहिए, मत्ती मरकुस लूका यूहन्ना, सारे इनको याद कीजिए बाइबल की बुक्स के नाम। बैकवर्ड फॉरवर्ड सीखिए, इन्हें अपने बच्चों को सिखाइए। कलाम अपने माथों पे लिखिए, कलाम अपने राइट हैंड पे लिखिए, कलाम को दिल में छिपा के रखिए। हालेलुया, मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया छिपा के, ताकि मैं तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। हालेलुया, खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। आज दिन में फिर मैं एक वीडियो टीचिंग करेंगे, मैं आपको बता दूंगा किस समय करेंगे। प्रभु यीशु मसीह आपको बरकत दे, आपका दिन आशीषों से भरा हो। हालेलुया, हालेलुया। हम लोग सेवकाई कुछ और दिखा रहा है प्रभु, झुग्गी झोपड़ियों के अंदर। मैं बहुत जगह सेवकाई करता हूँ, तो झुग्गी झोपड़ियों के अंदर जाके लोगों को खाना वाना खिलाया जाए, कुछ गरीब लोगों की सहायता की जाए, विश्वासियों की। तो ये कुछ करने जा रहा हूँ अगले एक दो वीक, उसके बाद फिर फास्टिंग में चले जाएंगे हम। तो आपको अगर प्रभु ग्रेस दे, अनुग्रह दे, बिना अनुग्रह के कोई प्रभु को दे नहीं सकता। प्रभु को कौन दे सकता है? क्योंकि आप तो और मैं भी जब जगत में आए नंगे थे, एक बच्चे की सूरत में आए थे। जो कुछ अब हमारे पास है ये सब यीशु मसीह का दिया हुआ है। तो इसको, इसमें से कुछ अंश देने के लिए भी ग्रेस चाहिए बंदे को। बिना अनुग्रह के ये काम नहीं कर सकता व्यक्ति। जिस पे प्रभु की कृपा दृष्टि होती है वही बो पाता है। तो बोइएगा कुछ ऐसे कामों के लिए प्रभु के हजूर में, ताकि सेवकाई में ये कुछ काम हम करने पाएँ, यदि आपको पवित्र आत्मा उभारे, आपके दिल में डाले। प्लीज़ सो कीजिए। अगर आप ऐसा करना चाहें तो मुझे बता दीजिए, मैसेज कीजिए। हालेलुया, और परमेश्वर में बढ़िए। मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो समय है, जो धर्मी लोग हैं उनको यहोवा 100 गुना बढ़ाएगा। मेरी बात याद रख लीजिए, आत्मिक वरदानों में, संसारिक बरकतों में और धन दौलत की आशीषों में 100 गुना बढ़ाएगा। ये फैमिन का टाइम है ज़मीन पे। सही जगह बोना है, सही जगह, सही प्रभु के काम में बोना है, बंजर ज़मीन पे नहीं बोना, तो परमेश्वर आपको 100 गुना लौटाएगा। हालेलुया, प्रभु आप सबको बहुत आशीष दे। सबको जय यीशु मसीह की। आई विल सी यू लेटर सम टाइम टुडे एंड वी विल मेडिटेट ऑन द वर्ड ऑफ द लॉर्ड। हालेलुया, जय मसीह की।